अभी हाल ही में खबर आ रही है कि बोइंग स्टारलाइनर स्पेसक्राफ्ट जिसमें सुनीता विलियम्स ऊपर स्पेस में फंसी हुई हैं, उसमें बहुत खतरनाक आवाजें सुनाई दी है, जैसे कोई और इनके अलावा उसमें मौजूद है। ये रही ओरिजिनल आवाज। बाद में मालूम हुआ कि ये आवाज दरअसल स्पेसक्राफ्ट में लगे स्पीकर में से आ रही थी, जो स्पेसक्राफ्ट को स्पेस स्टेशन से कनेक्ट रखता है। ये महज एक टेक्निकल फॉल्ट था जिसे साइंटिस्ट ने बाद में कंफर्म किया। ऐसे में डर है कि इसके अलावा अगर स्पेसक्राफ्ट में कोई और बड़ा फॉल्ट ना आ जाए, क्योंकि ऑलरेडी वो स्पेस में फंसी हुई है, जो अब अगले 6 महीने बाद ही दूसरे स्पेसक्राफ्ट से वापस आएंगी। तब तक के लिए इनका ये स्पेसक्राफ्ट का सही रहना बहुत जरूरी है।